पतलियां जी 7,000 की जीप कराई है। हम अभी चलने दिन 2 ही गए 2 बजे तुरे थे इतों, वो लेट ही गए हैं। चलो जीप भी लेट लभी है सानू इतों, जीप टाइम नाल लभ जाती फिर तो बंदा उत्थे पहुँचे आना। पहला तो सलाह मोटरसाइकिलों की जान दी, फिर मोटरसाइकिल लैके गए अगे तो कहते नहीं मोटरसाइकिल नहीं गया साढ़ा, बस थकी गया पाऊँगी। लगे जाती डबल सवारी मोटरसाइकिल लगी जाती तोड़, पिछला राह औखा कदों इस अगे राह ही सौखा। बेहतरीन सफर है। साढ़े नाल ऐसे नवा बंदा तैयार हो गया सी, एक मोटरसाइकिल उन्हें कोल सी। वो मोटरसाइकिल वाला जना जो ना 30 की स्पीड के उत्ते मोटरसाइकिल नहीं चलाया उन्हें, तो इवें दे राहां दा भेती ही नहीं सी ना। वो लिया सी मैदानी पक्के राह का, ये नहीं पता इवें दे राह भी लभने ने विच। वो बस करी गया, उन्हें आख्या जी हुण मेरे को नहीं चलता, तो हुण उनके पिछे सानू जीप करानी पैगी। 7,000 रुपया भरया, नहीं तो मोटरसाइकिल बड़े सुकून नाल जा सकते हैं। मोटरसाइकिल इन्ने सुकून नाल जा सकते हैं हिसाब ही कोई नहीं। जो बंदा भी कला सी, फिर भी उन्हें मुश्किल ही पाई बेचन दे। उन्हें आख्या नहीं, फिर उनके पिछे सानू जीप करानी पई। राह सोहना खूबसूरत है, राह वेखो वीडियो पूरी वेखो तो राह सारे का पता लग जाता। मोटरसाइकिल जा सकता नहीं, डबल सवारी वाले मोटरसाइकिल आते भी पै तो जाते भी पै, सिर्फ साढ़े को बंदे को नहीं पहुँचा गया उत्थे। वीडियो वेखो ना, लाइक करो, शेयर करो, बेल बटन मत छोड़ो। कोई ना कोई नवी वीडियो तुहानू पसंद आ लभी जाए। आप इन्हें अगे जाना है बूटियां लाले की मैं गल मुकाया लाले की गल मुका दसा सामने तो रख के सामने तो रख के आओ उसके साथ बनी जाते सारा कर मैंने दिखला छोड़ो जी छोड़ो रोड आता कोई बोली सामने तक ना रास्ता मोटरसाइकिल मुश्किल है तो ये देखो नजर आई मारी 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 शाम Pakai phone berbola. Beli jangan soalnya. Jadi bukan.
मारी हो एक करी होना की है कटू है ये तो चिन्नी चिन्नी वेखियां जे ते मैंने पहली बार नहीं वेखी है ने अभी एक हाथ में बंद कर थले थले बंद करो देखा थले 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 यार 2 बंद का सफर रेडी गड्डी पे लिखा हुआ है 2 पल का सफर और क्या आगे बार की जा रहे मशीन लाया सब भाई 4 गोपे पीछे मार छोड़ बैठ डबल टर्न लग रहा है हैं वही गल करता ना मशीन में 2 पकड़ पीछे मार पकड़ देना बंदा ये बोले सी होए पूरी मजबूत पकड़ो अपने को में ऊपर जाके ये हाल है मेरा रहता कमी नहीं है और नवा कट छुड़ा तो सही है सब थोड़ी आओ जाता हेलो उस तरफ हो जाओ झाड़न दिया उन्होंने ओए हो गया क्यों है तुमने ठीक है चला चला मैं तो मोटर से हटाना ही छाड़ना कितना मुश्किल करना हर शय मुश्किल है कहने को मुश्किल ये पत्नियां जीरा राह जाना हाँ क्या राह होगा नूरी चाह बड़ा ये हो गया नूरी चावल होगा ये किलो जी दीप आ गई छड़िया था स्थिति है मैं राय भी पड़ सकते शाह साहब की अच्छा पहली
कोने में चला ये बहुत इंटरेस्ट है शहर है अपना रोड भी है मोबाइल मजबूत पकड़ो कैंची मारी कैंची दो उंगली पीछे ने काबू किया है चिंबर नाम काछड़ शाह साहब है ना हाँ उन्होंने भी देख ली क्या लिखा साहब सैयद अफसर अली शाह इसके सामने देखो ना जी कुछ ना खा ले उस्ताद जी हाँ भाई ठीक है बोल ठीक है मुझे बोलना बहुत ना कुछ ठीक है ठीक है हाथ का नहीं यार बोला ना हाथ का तो ढीला हो गया यार चीज जल्दी दे साला यार बच्चे को जी चलो लोग आगे जिंदगी गुजार रहे ਅਸੀਂ ਲੋਕ ਸ਼ਹਿਰਾਂ ਵਿੱਚ ਮਿੱਟੀ ਖੇਡਦੇ असल जिंदगी है सुकून यकीन मनोगे 10 रुपए भी ना होगा पहाड़ ले अपना जी रोड निकलता सब बंद हो गया ये जो पिछतो तो रोड निकलता है कौन है से गेट कितनी है ट्रेड चोटन गलती कोई नहीं हाल ठंडी हवा बर्फ आ गई ना यहाँ गए
ये गाँव तो देसी नहीं होए ये तो पहाड़ी इलाके वाली कुड़ियां हैं ये गड्डी है हाँ गड्डी आएगी गड्डी वजह से देसी लगो नहीं हाँ जी से जलखटा में रारली बबू है पारली बबू हाँ ये साफ है बड़े दरबार है बाबू सट्टा वाली रोड है ना गर्मी से बारिश आ जाए उसी पीछे पानी रोड कट जैसे सही है ना कितने 4 डिश में सोच भी नहीं पानी बड़ा प्यारा है बड़ा हाँ बड़े में जबरदस्त पानी है उस टेकरी पे जाना है और जो सांप पीछे नजर आ रही है ना नीचे से तो बहुत बाल मार चुका है रिश्तेदार मशहूर होते हैं पता सर 4 टनों वाली गाड़ी आ रही है राजी ना जा रहे पकना शुरू हो गया पकना शुरू हो गया वो पाकिस्तान कश्मीर बनने से पहले के लोग
ਅਸੀਂ ਗਰਾਹ ਖੜਦੇ ਤਾਂ ਠੰਡ ਜ਼ਿਆਦਾ ਹੈ ਇਹ ਜੀ ਦਰਿਆ ਸਾਰਾ ਜਿੱਦਾਂ ਪ੍ਰੈਸ਼ਰ ਹੈ ਨਾ ਇਹਨੂੰ ਫੀਲ ਹੋ ਗਿਆ ਸਾਰਾ ਪਰ ਵੀ ਲੋਕ ਆਉਂਦੇ ਨੇ ਆ ਦਿਨ ਜੀ ਅਸੀਂ ਤੇ ਉਹ ਟਾਪ ਗੌਰੀ ਟਾਪ ਤੇ ਆ ਗਏ ਇਹਦਾ ਤੇ ਕੋਲ ਟਾਪ ਹੈ ऐसी फ्री सर्विस फोन कर बहुत ज़्यादा जहाज खुल गया शर्ट तो लगी जी जी वजह जहाज खुल गया निकल जला अच्छा यार ये पता नहीं कुछ कहीं और वापसी अध्यक्ष एरिया आज मैंने लेने मैं भाई मूवी बनानी है बच्चे बूटी पढ़ते पे दिसे नहीं होवे मौलवी साहब ओवे बूटी पढ़ते पे होवे ओ आते पे दिसे बूटी बूटियां पींदी हैं सामने वे मारे दे हां मैं दा ठीक है चढ़ जाना से गुजर रहे हाँ सही
ना पहुंचती असली आज बाइक हाँ दास पास है ना वो भी किलो ऑटो चलिए ऐसे 5 किलो का कितना जोर करना करता मतलब टॉप एरिया नहीं है ना डाउन है है ना बहुत अच्छा है लोग जो है ना गवर्नमेंट चोर है कुरान चोर है नहीं हो यार तुम इधर बहुत होंगे उसका मोटे Bravo, ci fanno lì, पहले टैंक ऐसे आना से सामान आती हैं कैंप है ये कैंप है उधर गवा हो रही था वो भी बर्फ वाला रखे ये सोचो नहीं गल मैं तो क्या मार और सब मार और ना वे लोग तो सी वेख लो आगे नहीं वेखे थे ये बहुत प्रिंट मार और लोगों पे बाय
चार छुरी पहले इसको करे सबक मिला फिर ये लाजमी से होती